नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, परिंदे सवेरे भूखे निकलते हैं, उन्हें नहीं पता हमारी फैक्ट्री कौन सी है, कहां जाके मजदूरी करनी, उनको नहीं पता किस खेत में हल चलाना है, उनको नहीं खबर कि किस दफ्तर में जाकर के बैठना है। वो सवेरे भूखे निकलते हैं अल्लाह पे भरोसा करके, लेकिन निकलते जरूर हैं, जद्दोजहद जरूर करते हैं। जब शाम को वापस आते हैं तो अल्लाह उन्हें पेट भर के रोटी अता फरमाता है। तुम भी भरोसा अपने अल्लाह पे करो, अपने मालिक और खालिक पर भरोसा करो।